उधर ही ऊपरों है। आगे जगह जो है ना वो सेंसा की एक गाड़ी एक्सीडेंट है, रोड बिल्कुल यहाँ से बैठ चुकी है। अस्सलाम जी, मोहम्मद सदाकत न्यू वीडियो के साथ हाजिर। तो जी आपका भाई इस टाइम बहुत ज़्यादा खुश है। खुश इसलिए कि भाई साहब 3-4 दिन के बाद आज सूरज देखने को मिला है और आपका भाई इस टाइम मौजूद है, ये चेक करें, सारदा कोटली में। तो भाई साहब इस टाइम कोटली के चेक कर सकते हैं नज़ारे। धूप में पानी दरिया का इंतहाई ज़्यादा आया हुआ है और कितना ज़्यादा गदला है। बाकी पूरा शहर ऐसे जैसे फुल किसी ने वॉश किया हो, धोया हो। माशाल्लाह, द ब्यूटी द कोटली। तो भाई स्टोरी ये है कि एक तो आपको दिखाते हैं कि जनाब सारदा की क्या पोजीशन है, क्योंकि हमेशा जब बारिशें होती हैं तो भाई सारदा जो है ना वो स्लाइडिंग वाला एरिया, और यहाँ स्लाइडिंग होती है बेशुमार किस्म की। वो चेक कर सकते हैं सारदा का जो पॉइंट है, टूरिस्ट पॉइंट, बहुत सारे जो है टूरिस्ट आए हुए हैं। और इस तरफ की जरा खतरनाक एरिया जो है ना वो ये है, तो दिखाते हैं उस तरह के क्या सिनेरियो है वहाँ की, जो है ना वो स्लाइडिंग के क्या मनाजिर हैं। सारदा में हमेशा जो है ना वो स्लाइडिंग होती है, तो इस बार देखते हैं कि स्लाइडिंग जो है ना वो किस तरह की हुई है और क्या सिनेरियोज हैं। तो यहाँ लगाई हुई है आगे बाहर की, यहाँ आगे जाना, और अल्लाह खैर करे आगे नहीं जाएंगे। तो ये है जनाब मनाजिर सारदा के। काफ़ी ख़तरनाक जगह है, और दरिया जैसे मैंने पहले कहा कितना गदला हुआ, चेक करें जी। ओए होए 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 होए, फुल आबो ताब में जो है ना वो दरिया आया हुआ है। हवा चल रही है बहुत ज़्यादा, मे भी शायद आपको आवाज़ नहीं आ रही होगी या आ रही होगी, आई डोंट नो। बट ये सिनेरियो है कि यहाँ से मैं दिखाता हूँ ज़रा आगे उस तरफ क्या मनाजिर हैं। वाह अकबर, तार आगे नहीं जाना ज़्यादा क्योंकि ये ख़तरनाक हो सकता है। यहाँ ये चेक करें जी भाई साहब, ज़रा सी देर हो ये नीचे स्लिप हो जाएगा। और वो ये चेक करें पत्थर। और शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह के इस तरफ रोड नहीं है। पहले तो रोड यहाँ से निकाली जा रही थी बट वो पास नहीं हो पाई, बार बार स्लाइडिंग हो जाती थी, तो फिर रोड को वो सामने से निकाला गया था, जो कि कामयाब हो गया अल्हम्दुलिल्लाह, क्योंकि वहाँ स्लाइडिंग वाला इतना एरिया नहीं है। बट ये एरिया तो बहुत ज़्यादा स्लाइडिंग वाला एरिया। और भाई साहब फिर मैं कहता हूँ नदियों नालियों से दूर रहें इस मौसम में। आगे चलते हैं और आगे आपको दिखाते हैं क्या सिनेरियो है। आज तो भाई साहब हम पूरी तैयारी में आए हैं। कल का ब्लॉग अगर मैंने नहीं देखा, जो कि कल इंशाल्लाह अपलोड कर दूंगा कि मैं पिंडी से कैसे आया हूँ, वो बड़ा मुश्किल सिनेरियो था। बट अब हम फुल रेडी हो चुके हैं। और जो इन्वेस्टमेंट इस पर की है ना भाई, इस पर अपना ड्रोन, रेन सूट, हर चीज़ जो है ना इस पर पड़ी हुई है। अपना शेर खान गंदा हो चुका है, एक ही बार बुलाएंगे जब बारिश ख़त्म होगी। और इस तरफ फैमिलीज़ वगैरह आई हुई हैं, इस तरफ तो दिखा नहीं कि, बट ये है कि ये ख़तरनाक हो सकता है, ज़्यादा आगे नहीं जाना। बाकी ये सिनेरियो है जी कि मैं जाने वाला हूँ नकियाल की साइड पे, आपको नकियाल की खूबसूरती दिखाने के लिए। और कल वहाँ स्टार्टिंग हुई है, रोड जो बंद है उसकी सिनेरियो दिखाऊँ कि वहाँ क्या पोजीशन है राइट नाउ। ओके जी, लेट्स गो भाई साहब। क्या हो गया? हेलो, अच्छा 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 अच्छा, तो आप एक निकल चुके हैं। ये भाई साहब ये बड़ी काम की चीज़ है। इस बाइक को भी ना खा पी के पीछे करना पड़ता है। बाय बाय सरदा, मिलते हैं कुछ घंटों के बाद। बॉयज एंड गर्ल, लेडीज एंड जेंटलमैन, आपका भाई मोहम्मद सदाकत इस वक्त नकियाल के रोड पर चढ़ चुका है। तो राइडिंग कल्चर को जनाब मैं प्रमोट कर रहा हूँ आजकल इंशाअल्लाह ताला कि लड़कों, फजूल कामों में, फजूल चीज़ों में इन्वेस्ट करने से अच्छा है कि तुम एक खूबसूरत सा टूरिंग बाइक लो और बस टूर मारते रहो। जिस तरह हमारे आबा अजदाद ने घोड़े रखे हुए थे और वो घोड़ों पे इन्वेस्ट किया करते थे, उनका ख्याल रखा करते थे, सेम इसी तरह भाईजान ये घोड़े से कम नहीं है। मज़े हैं इसके, समझ रहे हैं ना। एक बार लत लग गई ना तो फिर कहेंगे वाह सदाकत भाई वाह। ये क्या हो गया भाई जी, 687। बाकी ये है जी कि माशाल्लाह, जैसे कि मैंने वीडियो के शुरू में बताया कि बड़े मज़े की आजकल रोड हुई है, बड़े मज़े का सारा तरफ इन्वायरमेंट है, ऐसे वाश वाश हुआ हुआ है, कोई धूल मट्टी नज़र नहीं आएगी। मज़ेदार किस्म की जो है ना वो हर चीज़ जो है ना वो सामने देखें जनाब, ग्रीनरी, आसमान का कलर चेक करें, स्कूल देखें किस तरह वाश किया हुआ है, हर चीज़ मेरे अल्लाह ने धो दी है माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह।
बारिश में गाड़ी में ट्रैवल करना आसान होता है एज कम्पेयर टू मोटर बाइक। अगर आपने जब पूरे बंदोबस्त किया हो तो फिर आपको किसी भी चीज़ की टेंशन नहीं होती। तो अगर स्लाइडिंग वाला एरिया है और आपको अल्लाह ना करे किसी इमरजेंसी में जाना हो तो फिर बाइक भी अच्छा होता है, क्योंकि कहीं से भी कहीं स्लाइडिंग हुई है तो आप आराम से निकल जाते हैं। अगर गाड़ी होगी तो स्लाइडिंग सामने हुई है तो फिर आप स्टक हो जाते हैं। दैट्स माई पर्सनल एक्सपीरियंस। बाकी तो मर्जी, जो मर्जी करो। माशाअल्लाह शारदा का पॉइंट नंबर 2 ये इंतहाई सेफ एंड सिक्योर पॉइंट है, क्योंकि इसमें किसी भी किस्म का किसी भी मौसम में स्लाइडिंग का जनाब कोई टेंशन नहीं है। और देखें अभी जनाब सियाह जो है ना वो आए हुए हैं। जिस तरह मेरे शहर कोटली में जो है टूरिज़्म प्रमोट हो रहा है, मज़ा आ रहा है और अच्छा लग रहा है कि बाहर से लोग इधर आते हैं और इन जगहों पे आके लुत्फ़अंदोज़ होते हैं। तो इंशाअल्लाह मज़ीद भी जो है ना वो टूरिस्ट स्पॉट्स आएंगे। हमारी पिछले कुछ वीडियोस में आपने देखा होगा कि हम एक लॉन्ग राइड जो है ना प्लान कर रहे थे, बट अनफॉर्चुनेटली चीज़ें प्लान की इसलिए आती हैं कि कैंसिल हो जाएं। तो जुनैद साहब की जो है ना वो वालिद साहब बीमार हो गए। फिर उसके बाद मैंने भी थोड़ी सी जो मस्ती कर दी। मैंने कहा यार फर्स्ट राइड है आपके साथ, मैंने प्लान किया था तो चाहिए ये था कि दोनों जाए से मैं अकेले नहीं करूँगा, हम दोनों चलेंगे। तो फिर मैं वापस आ गया कोटली में। सो इस तरह की छोटी छोटी राइड्स जो है ना आपको देखने को मिलेंगी इंशाअल्लाह। पहले तो जिला कोटली मैंने पूरा कवर करना है, फिर उसके बाद कोटली से बाहर जाना है। अगर बाहर से भी देख रहे हैं भाईजान तो सजेस्ट मुझे लाजमी किया करें कि कौन से एरिया में मैं आऊँ, वीडियो बनाऊँ। अगर आपका खूबसूरत एरिया है तो मुझे बताएं, खूबसूरत घर है, एनीथिंग ब्यूटीफुल इन माई कश्मीर, you can suggest me. I will definitely go there and I will make videos. I will make vlog of that beautiful place. ज्यादा इंग्लिश हो गई है। किधर रहते हो आप? अच्छा अच्छा, ये आपने लिखा अहमद, ये किसने लिखा अहमद? यार ये क्या करते रहते हो? ये देखो चीजें खूबसूरत होती हैं, उन्हें की तो मना कर रहा है, ठीक है? उन्हें क्या हो गलत गल लगी तो क्यों लिखा है इतना सोना लगा हुआ है। ये जी शारदा से आगे जो रिसेंटली जो एक्सीडेंट हुए, एक कैरी डब्बा जो है ना वो एक्सीडेंट हुआ है। बाकी जो है ना इधर वो शाह साहब से उनका एक्सीडेंट हुआ था इसी मोड़ के आगे। तो ये जो है ना ब्लॉक्स लगाए जा रहे हैं ताकि जो है ना वो सेफ्टी रखी की जाए गाड़ियों की, जो गाड़ियाँ जाती हैं नीचे। अल्लाह माफ़ करे, शाह साहब गाड़ी में हमें उस तरह नीचे गई थी। शोल्डर्स बन रहे हैं निक्याल रोड पे और ये चीज़ें हैं ना ये भी मुझे देखने को मिली हैं इधर। चलो ये सफ़र शुरू करते हैं। पेमेंट उठा सवेरे ऊपरों है तो कोई गड्डी जानी होनी क्या है? ये क्या है ना था चिटा चिटा ये तक ना लगा ना चीनी का डली तो सेकंड आ गया ना। चलो जिला बचा है, कोशिश करो जी साइड कर लो जाओ, नहीं है मतलब दो करिए। अच्छा साल करने यार तो गड्डी इसने लग सी ना किसी नाल जिस तरह तो कोई लगी चीनी फटी है, मोटरसाइकिल ना लग्या, मोटरसाइकिल का तो टठा क्या त्रै कहने करी सकने भाईजान क्या हाल है? थोड़ी जी हेल्प करो, अस बट्टी स्टार्ट करिए थोड़ा जा नेकी है क्या आने हो हम तक ना है चीनी डुली ना लग्या कोई
वो है ना। और खैर है, कहना से तेरा हिम्मत कर सक रहे हैं। और ना लगी जाना बस, ज्यादा नहीं। ओ भैया छोड़ो छोटी। बिस्मिल्लाहिर्रहमान। किस कहाँ पे सी? शाबाश। बड़े वैसे है डाडे तो। खलो खलो तेरा बंदे सामने और खड़ा है। भैयान माशाल्लाह माशाल्लाह। सर ये थोड़ी हेल्प कर दें इसको साइड लगाने में। सॉरी आपको मदद डिस्टर्ब की है। कोई बात नहीं। ये रास्ते में ना अभी किसी ने लगा है, देखें चीनी गिरी है किसी की, तो ये और हादसा भी हो सकता है इधर। या अल्लाह खैर। ना जी क्या जी? मुश्किल है। उधर ही करो ना, उधर ही करो। असल के पत्थर खंडेल ना इस पानी पीछे आओ बन सर। ये वजनी है बहुत ज्यादा। चलो थोड़ी मदद करने वैसे रही था क्या काफी ज्यादा हिम्मत नहीं आ रही था। वाह जी वाह। शाबाश चलियो। ये पता नहीं किसने कोई ढूंढा ना। वो ना कना लग गया ता इथु आया कि ये किसने कपड़ा है? कैसे नहीं? चलो मोटरसाइकिल गाड़ी की नहीं तो कोई मसला नहीं। जज़ाकल्लाह सर। ना ना ये अल्लाह अजर दे। शुक्रिया भाईजान। थैंक यू जी। शुक्रिया जी। ओके सर अल्लाह। अल्लाह अजर दे जी सब बंदू को, जिन्होंने मेरी बात मान ली। दैट्स कॉल्ड कश्मीर। खूबसूरत लोग, अच्छे लोग। लव यू सारे की यार, लव यू। क्याल कोटली ज़ात कश्मीर का इंतहाई खूबसूरत एरिया होने के साथ साथ इंतहाई ख़तरनाक भी है, और जीता जागता सबूत आपके सामने है। भाई साहब चेक करें, ये बारिश हुई है जो 1-2 दिन पहले, और हालत चेक करें, रोड बिल्कुल यहाँ से बैठ चुकी है। अल्हम्दुलिल्लाह अभी तक जो है ना वो कोई भी नुकसान नहीं हुआ। शुक्रिया उन लोगों का जिन लोगों ने इसके अराउंड जो है ना वो ये घास ये पत्थर वगैरह रख दिए हैं कि भाई किसी भी किस्म का जो है ना वो हादसा ना हो। अल्लाह ताला सबको महफूज रखे। नक्याल जो है ना वो जैसा कि मैंने आपको बताया कि भाई साहब खूबसूरत है, नो डाउट। ये इससे आगे मैं दिखाता हूँ आपको, ये थोड़ा सा आगे देखें तो ये जो है ना वो पिकनिक स्पॉट है। ये जहाँ वो गाड़ी खड़ी है, बंदे खड़े हैं। मगर भाई जी थोड़ी सी मिस्टेक, हल्की सी मिस्टेक, और आप कहाँ पहुंचेंगे ये देखें, खतरनाक। इसी आगे जगह जो है ना वो सेंसा की एक गाड़ी एक्सीडेंट हुई थी। 3 अफराद जो थे ना वो शहीद हो गए थे। आगे एक और बंदा जो कि मेरे वालिद साहब का ट्रांसपोर्ट के साथ जो है ना वो ताल्लुक है, तो उनका एक जानने वाला, बल्कि उनका एक दोस्त कह सकते हैं। उन्हें वैसे चक्कर चक्कर का आ जाता था। अल्लाह ताला जन्नत में आला मकाम अता फरमाए। चक्कर मतलब तूफ़ान। तो तूफ़ान साहब जो है ना वो यहाँ से कहीं गुजर रहे थे, तो स्लाइडिंग हुई थी, ऊपर से पत्थर आया था उनकी गाड़ी पे, और वो जो है ना वो शहीद हो गए थे। लिहाजा हमेशा मैं कहता हूँ कि खासकर ये जो सावन या मौसम बरसात का ये जो मौसम है, इसमें बगैर ज़रूरत जो है ना वो ट्रैवल नहीं करना चाहिए। अगर ट्रैवल करें तो मौसम की हालात यानी कि फोरकास्ट चेक करके ट्रैवल करें, और अपनी स्पीड और अपनी ब्रेक का ख़ास ख्याल रखें, क्योंकि ये ज़िंदगी बड़ी कीमती है, और एक सेकंड में जो है ना वो हमारे सारे ख्वाब है वो ज़िंदगी का कौन सा मोड़ होता है कि जहाँ हम अपना दम तोड़ देते हैं। लिहाजा ख्याल रखा करें। बाकी ये है कि आज मैंने कहा कि मैं आपको ज़रा ये दिखा दूँ कि इस टाइम जो है ना नक्याल की क्या पोजीशन है। बारिश ने अल्हम्दुलिल्लाह जो है ना वो साथ दिया, रुक गई। मैं सुकून के साथ जो आया हूँ, मैंने ट्रैवल किया है अपने बाइक पे जो है ना राइड किया है, अच्छी राइड रही। इंशाअल्लाह व्लॉग्स आते रहेंगे, खूबसूरती भी दिखाता रहूँगा, और दूसरी चीज़ें ये हैं कि मैं अपनी डेली लाइफ जो है ना वो भी आपको दिखाता रहूँगा कि मैं क्या कर रहा हूँ क्या नहीं कर रहा। चाहे मैं ऑफिस जा रहा हूँ, चाहे मैं ऐसे कहीं घूमने फिरने को जा रहा हूँ, आप बहन भाइयों के साथ लाजमी शेयर करूँगा। ये थोड़ा नेशनल पार्क वसी लगा होता है, जिसे गवर्नमेंट वहाँ की जंगली हयात और उनके मसाकन को महफूज बनाने के लिए रिकवरी नोटिफिकेशन के तहत नेशनल पार्क का दर्जा दिया। पीर नेशनल पार्क एक हसीन दिलकश वादी में मुश्तमिल एक इलाका है जहाँ नायाब जंगली हयात के अलावा खूबसूरत जंगलात मौजूद हैं। पीर के कुदरत को महफूज बनाना हमारी कौमी जिम्मेदारी है। समझ रहे हैं? बाकी ये है जी के मिलेंगे इंशाल्लाह आपको अगली वीडियो में। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। टिल देन बाय बाय, खुदा हाफिज़। नीचे चेक करो।
वो कितनी ज़्यादा गहराई है। ये मेरा कश्मीर है, ये मेरा कश्मीर है, ये कितना हसीन है।